नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल जड़ी बूटी ज्ञान में, जहां हर दिन हम लाते हैं आयुर्वेद से जुड़े अनमोल नुस्खे। आज जानिए सर्दियों में अदरक का एक ऐसा राज जो आपकी सेहत को चमका देगा। 1. अदरक, सर्दियों का हीलर। दोस्तों, अदरक सिर्फ मसाले का हिस्सा नहीं, ये सर्दियों में शरीर को गर्म रखने वाला सबसे शक्तिशाली प्राकृतिक औषधि है। इसके अंदर पाया जाने वाला जिंजरोल आपके इम्यून सिस्टम को तुरंत एक्टिव कर देता है। 2. अदरक का चमत्कारी नुस्खा बनाना। 1 गिलास पानी लें, उसमें 1 इंच अदरक कद्दूकस करके डालें। 3-4 तुलसी की पत्तियां, थोड़ी सी काली मिर्च। इसे 5 मिनट उबालें। गैस बंद करके 1 चम्मच शहद मिलाएं। गुनगुना होने पर पीने का तरीका। इसे रोज सुबह खाली पेट पीने से शरीर में तुरंत गर्माहट आती है, जुकाम खांसी दूर होती है और गला साफ रहता है। 3. फायदे। इम्यूनिटी को तेज करता है, पूरे दिन शरीर गर्म रखता है, गले की खराश मिनटों में ठीक, सर्दी खांसी से राहत, डाइजेशन मजबूत, शरीर से टॉक्सिन बाहर। दोस्तों, आयुर्वेद कहता है अदरक रोज, बीमारी रोज रोज नहीं। अगर ये नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जड़ी बूटी ज्ञान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए नुस्खे के साथ। धन्यवाद।